बच्चा बच्चा क्या सोच रहे हो? मिठू खोल लो हमारे मिठू बेटा मिठू अरे पन्नी बना देना। मिठू आजा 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 इधर आजा दे दिए ग्लास 3 वाली। हाँ, मिठू है भाई, हाथ हटा लो। 20 वाली हाँ मिठू है बेटा। हाँ चटनी बना देगा। पिट्टू अंकल पिट्टू है। जब तू खा सकती है 10 की शैम्पू दे देना। मैं उसको अपने बंदे और एक घड़ी साबुन दे देना। अरे वहाँ पे उसमें आजा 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 आजा। ये कितने वाली? 1 रुपए वाली है ना ये? हाँ? नहीं तो 2 वाली दे दो। ये दे दो 10 रुपए। ये हाँ 10 का तुम? हाँ 5 दे दे। और वो दे दो 1 घड़ी साबुन। घड़ी ना है ना है पूरी ना। एक को दे दो तो कोलगेट है। कोलगेट है कोलगेट हाँ है 10 वाली दे दो। ये वाली साबुन है दूं? दे दो कपड़ा ही वाला करे जब है। मिठू मिठू 20 की राशि 10 30 40 50। अब तो बहुत अच्छा साड़ी भेज दी आंटी। नहीं फॉल लगाया नहीं कुछ करे। सुबह से तुम आते जब दिन में ही मैंने आपको फॉल लगा के आवाज मार देना। इतनी टाइम लगा है हम आवाज मारेंगे। फोन कर देते। आपको कितना दिन से बोल रही आज से थोड़ी बोल रही। तू आके बोली कैसे दिन अब फोन आके बोली नहीं बोलने का फोन ना है हमारे पास। इसका ये सिल दोगे क्या? ये थोड़े जेब फट गया सिल दोगे? धोख लेना फिर सिलेंगे ऐसे नाम से नहीं बता रहे। देखो ब्लाउज को भी आपने सिंपल ही कर दिया। मैंने कहा डिजाइन वाला बना देना। कैसा डिजाइन रे? बोली नहीं हाथ तक तो वहाँ तक निकलेगा तभी तो निकलवाएगी हमसे। इसमें नहीं निकला नहीं ये बिट्टू ये तू आते है ना हमारा फोन लाता फोन ले आती मैं लगा देती। मैं खुद आपकी दुकान में ये हाँ आपने ऐसा कोड भी नहीं मारा। कोई नाम रहा नेट है ना नेट दिन को बढ़ती है। ऐसे धर ऐसे धर पिक्को पे भी तो होता है 20 रुपया लेती है धर ना बेटा बेटा हाँ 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 पहले